वेलकम टू अमेजोन गेट इंडियन फेस्टिवल। गैस, क्या आप एक बोट का वायरलेस हेडफोन लेना चाहते हो एंड वो भी 800 रुपीज़ के अंदर एंड बहुत ही अच्छा खासा म्यूजिक इंजॉय कर सकते हो। मैं बोल भी नहीं सकता, इतना अच्छा हेडफोन है। इसका नाम है बोट रॉकर्स 450। बात करें इसका बैटरी लाइफ की, 15 आवर्स का बैटरी लाइफ टाइम मिल जाता है। ब्लूटूथ 5.0 वर्जन मिल जाता है। गैस, इसका जो एवरेज प्राइस होता है 1299 रुपीज़ एंड अभी इसका फिलहाल प्राइस है 799 रुपीज़। एंड इसको बाई करना चाहते हो तो मैं लिंक कमेंट में पिन करके दूंगा, और से जाके इजीली बाई कर सकते हो।